जादू टोना कर बुकवा खाली मीठू बुचा भोगना बकचा छूली तो अरे चलो ऐसे करेगा तू ऐसे करेगा मीठू एमिटा बाप रे वाह कुत्ता कैसे भूखता है कहाँ भागे घर छोड़ के एम, चिड़िया उड़ उड़ा दिया चिड़िया उड़ देख लिया पूरा जोर काहे बक रहा जान लिया बतख बतख बक दे बक काटेगा ऐसे हमको तू हम काटेगा तू हाँ बक दे बक कर दे बकने तो पीएचडी कर ले हाँ हट पागल ओ बक दे ऐसे बकेगा मीठू और भाई ऐसे मीठू तू मीठू है तू कौन है बेटा कौन है बेटा मीठू अली बाप मीठू है मुआ। तू मीठू है अली बाप ले चुमू दे बेटा चुमू दे चुमू दे ना चो ना हाँ चीटी माल तो मीठू बोले है चीटी मालो अच्छा काटेगा तो हमको पैर छूने देना कैसे काटेगा पैर छूने नहीं देगा एक बार तो छुए हाँ कहा एक बार छू दे पैर छुएंगे एक बार छूने दे इतना जोर से नहीं हबकना पड़ता है काट रहा तू मर भूख रहा हमको हाँ तू ही काट रहा तू ही भूखेगा अब इतना सामने नहीं है बट बक दे बक कर दे चुड़ैल आ गया चुड़ैल कुत्ता नया कुत्ता कैसे बता पैर छुए पैर पैर छूने नहीं देता बाप रे इतना कुछ चले इतना कुछ है मीट मीठू बेटा तू छू ले रहा बक मम्मी अरे साला बदमाश तू मत बोले तो ज्यादा काटता हमको हाँ छू तो रहे खाली थोड़ा सा अभी छुए थे तुमको चो जम बोचो छिले छो गया हाँ बाप ले छिड़िए छोड़ा तो हाँ कहाँ जा रहा मिठू कहाँ जा रहा ए मिठू कहाँ जा रहा तू आया आएगा आ जा ये कौन है खान अरे पूछ रहे थे बोलता बक मम्मी
मम्मी है? अरे बाप रे, ये कौन है? ये कौन है? हाँ। सैफ अली खान कैसे चलता बेटा? हाँ, वाह वाह वाह। सैफ अली खान कैसे चलता? वाह। इसको चक्कू बोल दिया मत। ए, इतना सारा मोबाइल में कुछ चल बदमाश। बदम। खाएगा नहीं? वाह खाएगा नहीं? वाह। अरे बाप रे बाप। चाइनीज बोल। हमको कौन से देखता? मम्मी के पास है तो बेसी हीरो है, थोथना फोड़ देंगे मार के। उठा पड़ेगा। देखती है का कला ले? बोलते हैं का कला मिठू? ए मिठू का कला? देख मम्मी के ऊपर चल